अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है खांसी। खांसी के हवाले से आपको बताएंगे इसकी वजूहात, इसकी अलामात और कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे जो आपको फ़ौरी आराम दे सकें। खांसी की वजूहात क्या होती हैं, किस वजह से खांसी होती है और कॉज़ क्या बनते हैं। इस वीडियो में हम आपको बताते हैं कि खांसी किन वजूहात की बिना पर होती है। नज़ला ज़ुकाम की वजह से हो सकती है, ठीक है। गले में ख़राश और एलर्जी की वजह से हो सकती है। धूल, धुआं और आलूदगी की वजह से हो सकती है। ज़्यादा ठंडी चीज़ का इस्तेमाल और ज़्यादा गर्म चीज़ का इस्तेमाल, सीने में बलगम या इन्फेक्शन। खांसी आम तौर पर दो किस्म की होती है, खुश्क खांसी और बलगमी खांसी। खुश्क खांसी में खांसी तो आती है लेकिन बलगम नहीं निकलता, लेकिन गले में ख़राश और जलन महसूस होती रहती है। और दूसरी किस्म है बलगमी खांसी। बलगमी खांसी में खांसी के साथ बलगम तो निकलता है लेकिन सीने पे भारीपन रहता है। अगर आप खांसी से परेशान हैं तो कुछ आसान और घरेलू नुस्खे ज़रूर आजमाएं। शहद और अदरक, 1 चम्मच शहद में चंद कतरे अदरक के मिलाएं और इसको मिक्स करके पिएं। ये भी खांसी में बहुत बेहतरीन और रेमेडी है और आराम देता है, क्योंकि अदरक जो है वो बेहतरीन एंटीऑक्सीडेंट है और शहद बेहतरीन एंटीबायोटिक के तौर पे काम करता है। इसके अलावा दूसरे नंबर पे आ जाता है मलट्ठी की चाय। मलट्ठी की चाय गले की सोजिश को कम करती है और खांसी में आराम मिलता है। तीसरे नंबर पे आता है गर्म पानी के गरारे। गर्म पानी के गरारे भी खांसी के लिए बहुत मुफीद हैं। इससे गला खुल जाता है और खांसी में आराम आता है। इसके बाद आ जाता है तुलसी और लौंग। तुलसी के पत्ते और लौंग के पानी को उबाल कर पीने से भी खांसी ख़त्म हो जाती है। अब बात आ जाती है कि डॉक्टर से कब रुजू करें। डॉक्टर से अगर खांसी को 2 हफ्ते बीत जाएं और आपको लगे कि आपको बुखार है, सीने में दर्द है या सांस लेने में दुश्वारी हो रही है, तो फ़ौरन अपने डॉक्टर से रुजू करें। ये थे खांसी के बारे में ज़रूरी हक़ाइक़ और घरेलू इलाज। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दें और चैनल को शेयर करें और सब्सक्राइब करें, ताकि सेहत से मुतालिक मज़ीद और मुफीद मालूमात आपको मिलती रहें।